भाई यार नहीं गोडे का थे फायदे पैसे दिते गोडे वाली केडी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं जी आप सब ठीक ठाक होंगे। आप सब की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह जी हम भी बिल्कुल ठीक है जी। तो नाज़रीन जैसे आपने इस लड़की की मेरे चैनल पर पहले भी वीडियो देखी है कि सूद इसके भाई ने लिया था और वो भाग गया और उसके बाद सूद वाले घर आके रोज रोज इसे परेशान करते थे। आज जी हम इनके पास आए हैं और उनको भी बुलाया है जिन्होंने जिनसे इसने इसके भाई ने सूद लिया हुआ है उनको भी आज बुलाया है और यहाँ पे अब देखते हैं कि फैसला क्या ख़त्म कहाँ तक बात ख़त्म होती है। आज जी उनसे हम लोग असल में बात करने के लिए आए हैं कि इसको जो है ना आज़ाद करवाने के लिए आए हैं। ये किसी बहन ने जो है ना नेकी का काम किया है और अब उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि उन्होंने कितना सूद लिया हुआ इसके भाई ने और कब लिया था। अच्छा शमाइला मैनू ए दस कि केड़े भाई आके ज्यादा परेशान कर देने भाजी ए भाई परेशान कर देना दे पैसे देने। अच्छा भाई मुझे ये बताएं कि कितने माह हो गए आपसे इन्होंने सूद लिया हुआ है? 6 माह हो गए और 6 माह से आप आते हैं ये अकेली औरत है बेचारी आप इसको आके परेशान करते हैं। वो किस तरह से अपने कमाई करके लाती है रोड़ी कूटती है पता नहीं उसने मुझे क्या क्या बताया वो मजदूरियां करके बाहर से आपको पैसे ला के देती है 200-300 रुपए वो कहती मैं जितने मेरे पास होते हैं ये आके ले जाती है मुझसे। नहीं तुसी अपने पैसे तो ठीक है लेने ने इन्हें तो नहीं ना पाए थे पैसे लेते ਇਹਦੇ ਭਰਾ ਨੇ ਲਿੱਤੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਦੇਣਾ ਜੀ ਉਹ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਨੇ ਲਿਆ ਸੀ ਭਰਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਸੀ ਭਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਭਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਭਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਈ ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਭਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗਈ ਸੀ ਇਹਦੇ ਭਰਾ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਸ਼ਮਲ ਨਾਲ ਹੈਗੀ ਸੀ ਬਾਜੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਆਏ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਹੁਣ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਖਾਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਹੀ ਆਇਆ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਲਏ ਉਦੋਂ ਨਾਲ ਲੈ ਗਈ ਸੀ ਬਾਅਦ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਇਹਦੀ ਇੱਥੋਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾ ਦਈਏ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਲੇਕਿਨ ਕੱਲੀ ਔਰਤ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰੋ ਕੋਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇੰਨੀ ਇੰਨਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਇੰਨੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਡਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਇਹ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਾਣਾ ਐ ਬਾਈ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਕ ਭਾਈ ਕਰਾਓ ਜ਼ਰਾ ਬਾਈ ਨਾਲ ਗੱਲ ਬਾਈ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਚਲੋ ਉਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੇ ਚਲੋ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਵੱਡੇ ਹੋ ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਕਿ ਚਲੋ ਕੱਲੀ ਔਰਤ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਚਲੋ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫ ਹੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਭਰਾ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਗਰ ਕੰਮ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਭਰਾ ਨੂੰ ਫੜ ਦੇਣਾ ਕਿੰਨਿਆਂ ਕਿ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰੀਏ ਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਮਾਫ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੁਣ ਭਰਾ ਇਹਦਾ ਭੱਜ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹਨੇ ਦੇਣੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਲੈਣੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਿ ਭਰਾ ਨੂੰ ਅਗਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਫੜਨਾ ਤੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਇਹ ਤੇ ਕੱਲੀ ਬੁੱਢੀ ਹੈ ਲੱਭਣ ਜਾਂਦੀ ਅਸੀਂ ਕਿਤੋਂ ਲੱਭੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵਸੂਲ ਕਰਨੇ ਆ ਤੂੰ ਦੇ ਸਮੇਤ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕਿਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਹਿ ਰਹੀ ਵਿਚਾਰੀ ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਆਪਣੇ ਅਸੀਂ ਦਿੱਤੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਚਲੋ ਕੋਈ ਥੋੜੇ ਬਹੁਤ ਬੰਦਾ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਕੁਝ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਬੰਦਾ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਵੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਵੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਨਸਾਨ ਥੋੜੇ ਬਹੁਤੇ ਮਾਫ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਦਵੇ ਚਲੋ ਥੋੜੇ ਬਹੁਤੇ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡੇ 1,40,000 ਰੁਪਇਆ ਹਾਂ ਤੇ 1 ਲੱਖ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲਿੱਤਾ 40,000 ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਬਣਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਇਹ ਤੇ ਟਾਈਮ ਹੀ 6 ਮਹੀਨੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਆ 6 ਮਹੀਨੇ ਅਗਰ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਨੇ ਤਾਂ 6 ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ 40 ਬਣਾ ਛੱਡਿਆ 1 ਲੱਖ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦੇ ਹੋ 10,000 ਰੁਪਇਆ ਹਾਂਜੀ ਤੇ 10 ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਕਿਹੜੇ 1,000 ਰੁਪਇਆ ਦਿੱਤਾ ਦਿੱਤੇ ਕਿਹੜੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਇਹਦੀ ਜਾਨ ਖਲਾਸੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਹੁਣ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਮਾਫੀ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਫੀ ਇਹੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ 1,30,000 ਦੇ ਦੇਵੇ 10 ਤੁਸੀਂ ਛੱਡਦੇ ਪਏ ਤੇ ਬੜਾ ਬਾ ਇਨਸਾਨ ਕਰਦੇ ਪਏ ਤੁਹਾਨੂੰ 10 ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪੈਸੇ ਛੱਡਦੇ ਪਏ ਨਾ ਵੇਖੋ ਨਾ ਕਿੱਥੋਂ ਉਹਨੇ ਕਰਨੇ ਹੈਗੇ ਨੇ 1,00,000 ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਕਰਨਾ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ ਨਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਵੀ ਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਫਿਰ ਇਦਾਂ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈਗਾ ਚਲੋ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲ ਕੱਢ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕੱਲੀ ਔਰਤ ਕਿੱਥੋਂ ਕਰੇ ਚਲੋ ਜੇ ਦਵੇ ਪੈਸੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ 10 ਹੋਰ ਛੱਡ ਦਿੰਨੇ ਆ ਦਵੇ ਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਦਵੇ ਉਹਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਣੇ ਨੇ ਚਲੋ ਕੋਈ ਇੱਕ ਭੈਣ ਹੈਗੀ ਉਹ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਜੀ ਉਹਨੇ ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਕਰਕੇ ਦੇਣੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਛੱਡਨੇ ਜੀ ਜੇ ਇਕੱਠੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਛੱਡ ਦਾਂਗੇ ਚਲੋ
चलो अगर कोई करेगा भी ओदे वास्ते ते भाए ने कोई थोड़े बहुत मतलब ऐ वे कि तुसी हुन उत्ते 40 जड़ा बनाया है फिर ओ तुसी छड्डो ना 40 नहीं 40 नहीं 20 छड्ड दित्ता भाई 40 नहीं 20 छड्ड देने 1 लाख 20 दे दो 1 लाख 20 ना होवे ते फिर बंदा की करे जी ओ ते हुन असी ते लेने लेने ना ना तो ना हो तो ओदे दित्ते लेने लेने अच्छा इस्माइला हुन ओ ते कह रहे ने कि मेनू 1000 रुपया दित्ता ₹12,000 अपने वालां दी बुरी हालत कर दित्ती होई है वाल कटाते ने ओदी शक्ल कोई नहीं लिती ਉਹਨੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪਾਇਨ ਲਿੱਤੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ਕਲ ਵੱਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਰਸ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਭੱਜ ਗਿਆ ਭਰਾ ਸੀ ਕੀ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਪਾਇਨ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਵੀ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਤੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਗਲਤ ਕੰਮ ਹੈ ਸੂਦ ਦੇਣਾ ਤੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਗਲਤ ਕੰਮ ਹੈ ਚਲੋ ਗਲਤ ਹੈ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕਰਦੀ ਫਿਰਦੀ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਕਰਨ ਨੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕਰਨ ਦੀ ਹੈ ਮੁਕਾਂਦੇ ਕਿੱਥੇ ਪਾਇਨ ਮੁਕਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ थोड़ी बहुत इंसानियत रखो अपने अंदर थोड़ी बहुत इंसानियत रखनी चाहिए एक भी दे दो असि ठीक है एक भी ना होवे तो पांच फिर की करिए फिर मर जाइए नहीं मरना तो असि आप ही देखो वसूल कर लांगे तो पर वे इंसानियत ते ना होई ताडे अंदर ना हो इस गल च असि आप ही वसूल कर लांगे एक ही किदा नहीं देंदे हां तो असि केड़ा बेले असि ले लांगे आप ही पैसे इस गल ने सानू सद्या ताडी वीडियो इथे बना के इतराज हो रहा है जिम्मे पैसे कल फिर आईओ आके परेशान करो जे सानू तो कुछ मिलिया ही कोई नहीं है फिर असि की करांगे किन्नू जाके पुछांगे पठाना की तरह थले आंदे पे जिहड़ी गल है ना 1 लाख अगर उन्होंने तुहाडे को चुके तो तुसी 1 लाख दवो ते गल मुकाओ पाए ना समझो तुहाडी धी है तुहाडी भैण है चलो मेरी गल सुनो पाइन देखो गल करने वाली करी दी है चलो कोई नहीं कोई थोड़ी बहुत ही ना इंसान के अंदर कोई अल्लाह का खौफ हुंदा है थोड़ा जा खौफ करके ना तुसी जिन्ने ने चुके ने ना ओने लैके ना इस कुड़ी दी जान आजाद करो जिस भैन ने कितने बड़ी मजबूरी ना कीते ने नहीं जी 1 लाख 10 तो थले नहीं हैगे एमी ना हुन तुसी दी ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਪਏ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿੰਤ ਤਰਲਾ ਹੀ ਕਰਨੇ ਪਏ ਹੋਰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਪਏ ਪਾਇਨ ਤੁਸੀਂ 1 ਲੱਖ 5 ਦੇ ਗੱਲ ਫਾਈਨਲ ਕਰ ਪਾਇਨ ਤੁਸੀਂ 1 ਲੱਖ 10 1 ਲੱਖ 10 ਦੀ ਵੀ ਛੱਡੋ 1 ਲੱਖ 5 ਦੀ ਵੀ ਛੱਡੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਲੈਣੀ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਆ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਲੈਣੀ ਬਾਈ ਮੈਂ ਗਲਤ ਕਹਿਨੀ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਦੱਸੋ ਕਿ ਚਲੋ 1 ਲੱਖ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤਾ ਤੇ 1 ਲੱਖ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਕੋਈ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਇਨਸਾਨ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਬਾਜੀ 1 ਲੱਖ 10 ਦੇ ਦੋ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਰਿਆ ਕਹਿ ਦਿੰਨੇ ਆ ਠੀਕ ਆ ਜਿੱਤੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਛੱਡਦੇ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਲੱਖ ਲੈ ਲਓ ਬਾਜੀ 101 ਲੱਖ ਤੇ 5000 ਰੁਪਇਆ ਦੇ ਦੋ ਫਾਈਨਲ ਅਸੀਂ ਲੈਣਾ ਹੀ ਹੈ ਇਸੋ ਘੱਟ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਪਾਇਨ ਘਟਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਉੱਥੇ 5 ਨਾਲ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਘਟਾਤੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਿਰਫ 5 ਹੀ ਅਸੀਂ ਵੱਧ ਲੈਣੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈ ਰਹੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ 6 ਮਹੀਨੇ ਪਿੱਛੇ 5000 ਰੁਪਇਆ ਵੱਧ ਲੈਣੇ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਪਾਇਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਦੇਖੋ ਅਗਰ 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਪੂਰੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਪੈਣ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਨੁਕਸਾਨ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਚ ਬਣਾਉਂਦਾ ਜੇ ਬਣਾਈਏ ठीक है बनाता है लेकिन चलो इनके कुछ मोहल्लेदार भी है जन हमारे साथ नाज़रीन उनसे भी बात करते हैं और इस बात को जो है ना ले दे के मामला जो है ना ये खत्म करते हैं ये हमारे साथ इनकी मोहल्लेदारनी जो है वो मौजूद है भाजी इतने थोड़ा अगे हो भाजी मैं यह दसो कि इन्होंने वाकई जड़े ने पैसे देने जी
हाँ जी मैं इन्हें नाल मसाई हैं, इन्होंने पैसे ले हुए सूट देने से कुछ बहुत ही तलख हो रहे हो, इन्हें गुस्से दी आन दी जरूरत नहीं है। देने पे असि तां देने पे, लेकिन कहने पे पूरा लाख तुसी ले लो ते गल खत्म करो। चलो नाजन भाई तुसी एक बार सिफारिश करके वेख लो, जे तुहाडी गल सुन लेंदे ने ते सुन लेंदे, उन्हां नूं ते गुस्सा ही बड़ा भाई नूं चढ़दा पिया, भाई ने भी नहीं वेखदे पे कि सामने बुढ़ी गल करदी पई है। जी तो नाजरीन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने जो है ना, भाई तुसी भी कुछ बोल दवो कि तुसी उन्होंने कहो कि कोई घट कर लैन, तो कुछ भी नहीं घट कर दे पे। चलो तुसी तीन जने आयो, एक लख पांच तो दियो ना, एक लख दिता से छे महीने पहले, ते लख तो उत्ते ही लेना, थले नहीं लेना, पांच लख पांच हजार तो उत्ते जेड़ा बांधा ना वो तो दियो ना, एक लख पांच की गल ठीक फाइनल। क्या कर सकते हैं, हमने तो बड़ी कोशिश की है लेकिन फिर भी आके पांच पे वो अटक गए हैं। पांच हालांकि कोई इतनी बड़ी रकम नहीं है 5,000 पे, लेकिन फिर भी वो अटक गए। अब क्या करते हैं, क्या कर सकते हैं, ले दे के मामला खत्म करते हैं और इस बेचारी की जान छुड़वाते हैं। जिस बहन ने किया अल्लाह पाक उसको जजाए खैर दे। लाए भाई पैसे दे, ये ले भाई गिने पैसे, इस्माइल अपने हाथ से दो, तुमने इनसे लिए ना, दो इनको पैसे अपने हाथ से। ये अब लड़की ने, ये हमारे पास प्रूफ है वीडियो का, ये आप लोग देख लें। छड्डन लगे सूद ऐसे चीज का ना तुसी रखिया, लेकिन इन्ना मेनू पता की खुदा खौफी कोई नहीं हैगी तुहाडे च, तुहानू इन्ना मेनू नजर आंदा पिया। ठीक है, लाख रुपया मिल गया जो हमने, लाख रुपए इनको दे दिए और 5,000 इनके रहते वो भी इनको दे के जो है ना हम लोग फ्री होंगे। और ये देख लें आप लोगों के सामने, ये आप लोग भी इस बात से जो है ना सीखे कि अगर कुछ लोग जो सूद लेने वाले हैं ना, वो इस चीज से सीखे कि ये लोग जान नहीं छोड़ते, ये इंसान को इंसान नहीं समझते, ये कोई मर भी रहा होगा ना ये उससे पैसे निकलवा लेंगे। मैं भाई सिर्फ वैसे गल कर रही है, तुहाडे नाल ही मैं गल कर रही, मैं सिर्फ ये आप लोगों के ये पैगाम भी आप लोग लें इस वीडियो से हमारी से कि ये सूद कभी भी किसी से ना उठाए। सूद देने वाले जो होते हैं ना ये कभी भी किसी को नहीं छोड़ते। 1,00,000 आपको मिल गया ठीक है, इस लड़के के साथ जाए ये आपको 5,000 एटीएम से निकाल के दे देता है ठीक है, और आज के बाद आप इस लड़की को तंग नहीं करेंगे ठीक है। चले जाए आप लोग, वैसे अफसोस हुआ कि आपने मेरी इतनी भी नहीं सुनी कि आप 5,000 छोड़ देते। अच्छा इस्माइला जिस तरह के हूँ तेरे कर्जा जोड़ा है भैन ने ला दिता है, यूके तो भैन है उन्होंने तेरे वास्ते किया ठीक है, उन्होंने ला दिता तेरा कर्जा, की कहना चाहेंगी उन्होंने बारे? बाजी मैं कहना चाहवांगी तुहाडी भी बड़ी मेहरबानी, उस भैन का भी बड़ी शुक्रगुजार है जिन्हें मेरी सूट ना दी जहमत तो जान छड़ाई। अल्लाह उन्हू बाद रखे, वो बच्चों भी बाद रखे, अल्लाह उन्होंने अपने खजाने तो ज्यादा दे। आमीन जी। तो जिस तरह ये अब तुम आजाद हो ठीक है, अब जब भी तुमने नमाज पढ़नी है उनके लिए जरूर दुआ करनी है, उनके बच्चों के लिए दुआ करनी है ठीक है, कि अल्लाह पाक उनके रिस्क में बरकत डाले, अल्लाह उनको सेहत दे, जिंदगी दे, सलामत रखे अल्लाह उनको, बिल्कुल ठीक है ना। जब भी नमाज पढ़नी है ना तो नमाज पढ़ के उनके लिए दुआ जरूर करनी है, याद रखना ये इस तरह कोई भी इतना बड़ा काम नहीं करवाता जी, इसके लिए दिल चाहिए जी, समझती ना इस बात को।
तो उन्होंने इतना बड़ा काम किया, इतनी बड़ी नेकी की है, उनको हमेशा याद रखना है। अब तुम आजाद हो या तुम्हें आके परेशान नहीं करेंगे, 5,000 थे वो भी भाई ने लेके उनको दे दिए होंगे। हाँ जी ठीक है ना। हाँ जी मैं उसके लिए हर रोज दुआ करूँ, बस उनके लिए दुआ करनी है। ठीक है ठीक है भाजी, तुहाडे सामने जिहड़ा ना हुण तुसीं ते इहनां दे मल्लेदार हो, तुहाडे सामने हुण इहदे पैसे लै गए ने, लै गए ने, लै गए ने ना। हुण अगर वो आके परेशान करदे वी ने, मैं नंबर इहनूं दे जावांगी, इशमारा तू भी मैनूं फोन कर सकदी, मैं तुहानूं भी दे जावांगी, अगर खुदा ना खासा कोई गलबात हुंदी है तो तुसीं वी मैनूं फोन करके दस सकदे हो कि भाजी इह मसला होया। उम्मीद है कि नहीं होएगा, क्योंकि साडे कोल बहुत वड्डा प्रूफ एक वीडियो, ठीक है ना। लेकिन फिर भी जिहड़ा ना जी। तो नाजरीन यहाँ पे एक छोटी सी इमानत इसकी और है, ये हमारे भाई हैं दुबई से, उन्होंने जो है ना 10,000 रुपए इस बहन के लिए भेजे हैं, ये भी जो है ना इसको देते हैं। ये लो शमाइला, ये 10,000 रुपए, ठीक है। और ये जिस भाई ने भेजे हैं, अल्लाह पाक उनको जजाए खैर दे, अल्लाह उनको सेहत वाली तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। क्या कहना चाहोगी शमाइला उसके लिए? मैं इस भाई का भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिसने मेरे लिए ये पैसे भेजे हैं, मैं इसका कोई कारोबार शुरू कर दूंगी इंशाल्लाह। यूके से हमारी बहन ने एक बहुत नेकी का बड़ा काम किया है, ये इस लड़की के ऊपर 1,40,000 रुपये सूद समेत 1,40,000 रुपये की रकम बन चुकी हुई थी, जो कि 1,05,000 में जो है आज डन हुई है, और उनको रकम दे दी गई है और इस बहन को जो है ना आज़ाद करवा दिया गया है। ये जिस बहन ने यूके से करवाया, अल्लाह पाक उनको जजाय खैर दे, सेहत वाली तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और हर मुश्किल मुसीबत से दूर रखे। और 10,000 रुपये जो है ये हमारे भाई ने भेजे हैं दुबई से इस लड़की के लिए कि ये इसके कपड़े ले ले या खा ले या इसका कुछ भी, जो जो भी उसने रकम भेजी है उनके, अल्लाह पाक उनको भी जजाए खैर दे, अल्लाह पाक उनको सेहत वाली जिंदगी दे। मैं इस भाई का भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, मेरे पैसे भेजे ने। बाकी भाजी तुसी बड़ा बड़ी नेकी का काम किया, मेरे से बहुत बड़ी नेकी की है, अल्लाह पाक तुहानू भी तंदुरुस्त। चलो ठीक हो गया शमाइला, ठीक है फिर शमाइला, सानू दवो इजाजत, ठीक है, अल्लाह हाफिज। ये खुशी से गले लगना चाह रही है, अब तुम खुश हो? हाँ जी, है? हाँ, परेशानी तो कोई नहीं है ना अब? भाई इसकी आवाज जरा बड़ी कम निकलती है, तो इसलिए जो है ना ये आहिस्ता आहिस्ता बोलती है, ठीक है। इनके मोहल्लेदार भी कुछ इधर भी खड़े हुए थे, लेकिन वो वीडियो में नहीं आना चाह रहे, तो इस वजह से हम उनको नहीं दिखा रहे, और जो आ गए हैं वो आपके सामने ही है।